पोजीशन। बस मुझे ये लगता है आप करने क्या वाले। कुछ नहीं करने वाला, बस मैं टक से आवाज निकालूंगा और कुछ नहीं। You need not move. Relax yourself. Keep breathing. Nice. हाँ, ये हर दिन होता है। उस साइड में आ जाएगी। आपको पता है ना L3 और L4 मेरा। Yes, I know. I've noted that in the performer. वो ठीक हो सकता है क्या? उसी को ठीक कर रहा हूँ। क्योंकि जब मैं एम्स में भी गई थी ना, हाँ, थोड़ा सा आप पीछे खिसक जाओ। तो उन्होंने ये बोला था कुछ नहीं हो सकता।